नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ योग्यता। स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ड स्काई में। सांस लेने में सीटी जैसी आवाज़ आना भी अस्थमा का लक्षण है। ये बीमारी एक दूसरे के संपर्क में आने से ज़्यादा फैलती है। खास तौर में सर्दियों के मौसम में बच्चों को इस रोग से बचाने की जरूरत है। इस मौसम में 12 साल तक की उम्र के बच्चों में 80% तक ये बीमारी होने की संभावना ज़्यादा होती है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक सर्दी के मौसम में लोगों को ज्यादा प्रदूषण वाले क्षेत्र में नहीं जाना चाहिए। देश की 2% आबादी अस्थमा रोग से पीड़ित है, लेकिन अस्थमा पर नियंत्रण करना संभव है। इसके लिए सावधानी बरतनी होगी। ये तभी संभव है जब लोग इसके लक्षण के बारे में जानेंगे। अस्थमा के लक्षण: खांसना, तेज सांस चलना, रात में शारीरिक हलचल बढ़ना, छाती में जकड़न, सांस लेने में सीटी जैसी आवाज आना। चलिए अब बात करते हैं उपाय की। अस्थमा के रोगी को हल्का भोजन करना चाहिए। रोगी को दबाव अर्थात तनाव और स्ट्रेस जैसे चिंता, डर आदि से बचना चाहिए। मूंग और अरहर की दाल और तोरी जैसी सब्जियां जरूर खाएं। अस्थमा के मरीज को खुली और ताज़ी हवा में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताना चाहिए। शरीर में एसिड पैदा करने वाली चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। सरसों के तेल से छाती पर मालिश करने से आराम पहुंचता है, तो अस्थमा के मरीज अपनी छाती पर सरसों के तेल की मालिश जरूर करें और प्रदूषण से बचने के लिए मास्क जरूर पहने। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद जरूर आई होगी। हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।